हम्म, नीचे दिखाएंगे, ठीक है, कंप्रेसर देखना, ठीक है। अभी यहाँ पे मीटर है, मीटर का और कितने भी उसके कितना है? कितना होना चाहिए? 0.7 ज़्यादा घट हो रही है, मीटर में भी कम हो रहा है इसलिए। और निकलेगा 0.770। समझ में मीटर ये देखो, ये देखो, मेरे चेहरे ले लो, मेरे चेहरे लो, 0.7 किस में रहना चाहिए? इसमें 0.7 रहना चाहिए, इसमें 1 रहना चाहिए, ठीक है, इसमें 1। अभी 1 है इसमें। अब हमको दिखाना है, अभी 0.7 नहीं आया है। 0.7 71 है अभी।